हेलो फ्रेंड्स, ये मेरा नया लूटिनो लेमन क्रीम कॉकटेल है। मतलब लूटिनो नहीं, लूटिनो लेमन क्रीम। लूटिनो से ज़्यादा अच्छा है यार, दिखने में क्यूट लग रहा है क्योंकि इसका पीछे देखो, मतलब पीठ पे लेमन क्रीम के जैसा छोप छोप है, मतलब पाल की तरह। और इसका आग भी रेड आई है। ये मैंने 4 पीस खरीदा है। एक हफ्ता हुआ मैं, मेरा जो नया सेटअप है कॉकटेल बार का, उसका अंदर मैं इन चारों को छोड़ा है। और अभी ब्रीडिंग का सीज़न चल रहा है, मटकी दे देंगे तो अंडे दे देगा। और वो देखो राइट में वो 2 झाँक रहा था, अभी नया है ना, मुझे नहीं पहचान रहा है। और बाकी जो वाइट कलर का वो मुझे पहचान रहा है, मतलब वो मेरे से खेलता है, लेकिन ये नया आ रहा है। अब इन लोगों को मैं जो सजने का पत्ता ये खाने के लिए दे रहे, इनका हेल्थ के अच्छे के लिए, क्योंकि गर्मी पड़ गया तो इनका हेल्थ का ध्यान रखना पड़ेगा। बाय फ्रेंड्स।